Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qul a'udzu subhanahu wa ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Fa in ahsantum fastaysara min al-hadi wa la tahliqu rusukum hatta yablugha al-hadi mahillah. فمن كان منكم مريضا او به اذى من راسه ففدية من صيام او صدقة او نسك الى اخر الآية. اس آیت کریمہ میں اور اس کے بعد کی چند آیات میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حج بیت اللہ کے احکام بیان فرمائے اور خصوصیت کے ساتھ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے 1400 صحابہ کو ساتھیوں کو حدیبیہ کے موقع پر سن 6 ہجری میں عمرہ کرنے سے روک دیا گیا، اللہ کی گھر خانہ کعبہ تک نہیں پہنچنے دیا گیا، تو اس وقت انہیں کیا کرنا تھا اس کی تعلیم دی گئی، اس کے احکام بیان کیے گئے. اس طرح سے حج کے اور عمرے کے مسائل اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں بیان فرمائے. آیت کریمہ کی شروعات وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، اور تم حج اور عمرے کو مکمل کرو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے. اللہ تعالیٰ کے لیے حج اور عمرہ مکمل کرو. فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ، اگر تمہیں روک دیا جائے، اگر تمہیں اللہ کے گھر خانہ کعبہ تک پہنچنے سے روک دیا جائے، فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ، تو تمہارے پاس تمہارے لیے جو آسانی سے قربانی دینا ممکن ہو وہ قربانی پیش کرو. آسانی کے ساتھ، یعنی جو تمہیں میسر آئے، جو تمہارے لیے آسانی سے ممکن ہو وہ قربانی تم دے دو. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَحْلِقُوا رُءُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ، اور تم اس وقت تک اپنے سر کے بال نہ مڑاؤ، سر نہ مڑاؤ، بال نہ حلق کراؤ، حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ، یہاں تک کہ حج میں جو قربانی ہوتی ہے جس کو حدی کہا جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ قربانی کے جانور اپنی جگہ پہنچ جائیں، اپنی جگہ پر پہنچ جائیں. اور پھر اس کے بعد بقیہ احکام بیان کیے کہ کوئی شخص مریض ہو مثال کے طور پر، یا اس کے ساتھ کوئی بیماری ہو، کوئی تکلیف کا مسئلہ ہو، تو اسے کیا کرنا چاہیے. خیر، بقیہ تفصیلی احکام ہیں، وہ سب آگے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آئیں گے. یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، حج اور عمرے کو اللہ کے لیے مکمل کرو. اتم یتم اتمام، پورا کرو، حج اور عمرے کو اللہ کے لیے پورا کرو. کیا مطلب ہے پورا کرنے کا؟ اس حوالے سے مفسرین کی 2-3 تفسیریں موجود ہیں. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر تابعین کی 2-3 تفسیریں موجود ہیں. یہ تفسیریں کیا ہیں؟ سب سے پہلی بات تو اللہ کے لیے حج و عمرہ مکمل کرو، اس بارے میں پہلی بات جو کہی گئی ہے وہ یہ ہے کہ حج اور عمرے کو اس کے احکام، اس کے فرائض، اس کے واجبات، اس کے آداب، مستحبات کے ساتھ پورا پورا ادا کرو. ظاہر ہے کہ حج ایک مکمل عبادت ہے، دین اسلام کا 5واں رکن ہے، اور اسی کا ایک حصہ عمرہ ہے. حج اور عمرے کے جو بھی احکام ہیں، فرائض ہیں، اس کے اندر کچھ باتیں رکن کی ہیں، کچھ باتیں فرض کی ہیں، کچھ باتیں مستحب کی ہیں، کچھ باتیں سنت کی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ کے لیے حج اور عمرے کو مکمل کرو، یعنی عمرے، حج اور عمرے کی ادائیگی ساری چیزوں کے ساتھ ہونی چاہیے. فرائض بھی ادا کیے جائیں اس کے اندر، واجبات بھی ادا کیے جائیں، مستحبات بھی، سنت بھی، یعنی تمام چیزوں کا خیال کرتے ہوئے ساری چیزیں مکمل کی جائیں، کسی چیز کو چھوڑا نہ جائے. یہ نہ کہا جائے کہ رکن ہے اسے کر لیتے ہیں، اسے فرض ہے کر لیتے ہیں، سنت پہ چھوڑ دیں گے تو فرق نہیں پڑے گا، مذہب پہ چھوڑ دیں گے تو فرق نہیں پڑے گا. اس طرح نہیں ہونا چاہیے، بلکہ آدمی کو چاہیے حج و عمرے کو اس کے تمام تر احکام، آداب، فرائض، مستحبات کے ساتھ ادا کرے. ایک تفسیر اس کی ہے. دوسری تفسیر یہ ہے کہ اللہ کے لیے حج و عمرہ مکمل کرو، اس کا معنی یہ ہے کہ اگر تم نے حج شروع کر دیا، حج تمہیں شروع کر دیا، یعنی حج کا مثال کے طور پر ہم نے احرام باندھ دیا، یعنی اللہم لبیک حجاً کہہ کر کے ہم نے حج شروع کر دیا، تو اب ہمیں بیچ میں نہیں چھوڑنا ہے. کوئی عذر ہو جائے، کوئی مشکل ہو جائے، کوئی معاملہ درپیش ہو جائے،
तो एक अलग मसला है, लेकिन अगर हमने इबादत की शुरुआत कर दी तो उसे दरमियान में छोड़ करके यूं ही चले नहीं जाना है, बल्कि उसे मुकम्मल करना है। जैसे हम रोजा रखते हैं, रोजा शुरू करें तो असल यह है कि हमें गुरबे आफ्ताब तक उसे मुकम्मल करना है। अगर कोई उज्र है, कोई बीमारी हो गई, कोई मसला हो गया वगैरह, तब तो ठीक है कि हम बीच में छोड़ दें जब जरूरत हो उसकी, जब उसकी उत्सव का वक्त आ जाए। लेकिन अगर ऐसा कोई मसला ना हो तो हमारे लिए जायज नहीं कि हम बीच में रोजा छोड़ दें 2 घंटे 4 घंटे के बाद 6 घंटे के बाद दोपहर। ऐसे ही हज उमरे का मसला है कि जब हम ये इबादत शुरू कर दें, इसमें दाखिल हो जाए, तो हमें बीच में बिना किसी उज्र के उसे नाकिस छोड़ देना, ना मुकम्मल छोड़ देना, ना तमाम रखना, ये हमारे लिए जायज नहीं है। बल्कि अल्लाह फरमाता है उसे मुकम्मल करो, जब तुमने शुरू किया है तो असल ये है कि मुकम्मल करो, बिना उज्र के तुम बीच में नहीं छोड़ सकते और उसे नाकिस नहीं रख सकते। ये दूसरी बात कही गई। तीसरी बात इस सिलसिले में ये कही गई है कि हज और उमरा मुकम्मल करो। इसका मतलब ये है कि हज और उमरे की इबादत को अल्लाह तबारक व तआला के लिए पूरे तौर पर अंजाम दो। ये तीन बातें कही गई। अब इन तीनों बातों में से कौन सी बात ज्यादा करीब है, कौन सी बात जिसको हम कहते हैं राजे है, इस सिलसिले में ज्यादातर मुफस्सिरीन ने ये बात कही है कि इससे मुराद इस सिलसिले में जो बात राजे है वो पहली बात है कि जब हम इबादत करें कोई भी तो हम उसे मुकम्मल तौर पर अंजाम दें, कोई कमी न रखें, उसके अंदर फराइज वाजिबात अरकान के साथ मुस्तहबात और सुनन और तमाम तक फजीलत वाले दर्जे तक पर भी अमल करें। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कह दें कि नहीं ये तो फजीलत की चीज़ है, न भी करो चलेगा। तो ठीक है, कभी किसी वजह से आदमी न करे अलग बात, लेकिन कोशिश हमारी ये होनी चाहिए और हमें हुक्म ये है कि हम पूरे तौर पर अदा करें। ये ज्यादातर फसरीन ने यही बात कही है। दूसरे बात फसरीन ने इसका माना इसकी तफसीर में जो बात राजे मुराद ली है वो ये है कि इससे मुराद दूसरा है, यानी जब आदमी हज उमरे की इबादत की शुरुआत करे तो बिना उज्र उसे न छोड़े, नाकिस न छोड़े। और इसमें पसमंजर क्या है? पसमंजर अगला वाला जो टुकड़ा है उससे जुड़ा हुआ है। सन 6 हिजरी में सुलह हुदैबिया का जो वाक्या पेश आया था, जिस मौके पर अल्लाह तबारक व तआला ने सूरतुल फतह नाजिल फरमाया और फतहे मुबीन कहा गया, दफात पर मुसलमानों और कुफार मुशरिकीन के दरमियान एक मुआहदा तय पाया 10 सालों के लिए। उसमें आप देखें कि अल्लाह करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा था कि आप और आपके सहाबा जो है वो उमरा करने के लिए जा रहे हैं, और आपने इस सिलसिले में सफर शुरू कर दिया, आपने ऐलान कर दिया। लेकिन आप देखें कि जब ये वहां पहुंचे थे तो उन्हें रोक दिया गया और मक्के में दाखिल नहीं होने दिया गया, उमरा मुकम्मल नहीं करने दिया गया। और फिर अल्लाह ताला के हुक्म से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे दफात जो सुलह के थे उसे लिखे जाने के बाद वादा मुकम्मल होने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था कि आपने खुद भी अपने जानवर को जबह कर दिया, आपने अपने सर के बाल को उड़ा लिया और सारे सहाबे किराम ने सर के बालों को उड़ा लिया। यानी वहीं पर यह हुक्म दिया गया कि अगर आपको किसी वजह से रोक दिया जाए तो आपको ये करना है, लेकिन अगर कोई रुकावट ना हो तो ऐसी सूरत में एक मुसलमान के लिए जायज नहीं है कि बिना किसी उज्र के इबादत शुरू करे, हज की इबादत शुरू करे उमरे की, और बीच में ही उसे नाकिस छोड़ दे, ये नहीं होना चाहिए। तो बात मुफस्सिरीन कहते हैं कि ज्यादा जो बात राजे है वो ये, खैर कोई मसला नहीं है। दोनों बातें अगर हम देखें तो दोनों बातों का निचोड़ और खुलासा ये है, एक ही वो ये है कि अगर उज्र नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है, तो हमें पूरे तौर पर जैसे हमने इबादत शुरू की है उसे आखिर तक अंजाम देना चाहिए, मुकम्मल करना चाहिए। इसी तरह से अगला जो टुकड़ा है अल्लाह फरमाता है वइन तुम, अब अगर तुम्हें रोक दिया जाए, अहसा युफ्सिदु के माने होते हैं रुकावट पड़ जाए खाने काबा तक पहुंचने में, उमरे की अदायगी करने में, हज की अदायगी करने में अगर रुकावट आ जाए तो तुम्हें क्या करना चाहिए? अल्लाह फरमाता है जो तुम्हें मैसर हो आसानी से कुर्बानी, चाहे वो ऊंट की कुर्बानी हो, चाहे उधरे की कुर्बानी हो, मेढे की कुर्बानी हो, तुम्हें गाय की बैल की कुर्बानी, ये तुम्हें दे करके वहीं पर हलाल हो जाना चाहिए। ये असल में आयत करीमा का टुकड़ा है जिसमें सुलह हुदैबिया का पस मंजर और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अगले साल जाना
और जाने के बाद पूरा उम्रे को मुकम्मल करना, उसकी तरफ इशारा किया गया है कि अगर रोक लिया जाए। अच्छा, रोकने में सिर्फ यही नहीं है कि जैसे मुश्रिकीन मक्का ने रोक दिया था, आज तो अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम का गलबा है, मुसलमानों की हुकूमत है, कोई रुकावट का मसला नहीं आएगा वहां पहुंचने में। लेकिन मिसाल के तौर पर कोई बीमारी किसी को हो जाए, कोई रास्ते की मुश्किल आ जाए, ट्रांसपोर्टेशन का कोई मसला आ जाए मिसाल के तौर पर, या कोई किसी वक्त में अल्लाह न करे कोई जालिम जालिम बादशाह हो, कोई दुश्मन हो, रास्ते के अंदर घायल हो जाए और इंसान को वहां तक ना पहुंचने दे, अलगर्ज इहसार यानी रुकावट की कोई भी शक्ल हो सकती है, अगर कोई रुकावट आती है तो उसका इलाज अल्लाह तबारक व तआला ने, उसका हल अल्लाह तआला ने यहाँ पर बयान करवा दिया है कि फिर क्या करना चाहिए। अल्लाह ने बताया कि जो भी कुर्बानी का ज्यादा बेहतर है उसे कुर्बान करके भले तुम हलाल हो जाओ। अब आप एक बात और भी गौर करें कि अगर हज करने के लिए कोई आदमी सफर कर रहा हो तब तो ठीक है, वो हज कुर्बानी वाला हज हो, मिसाल के तौर पर हज तमत्तो हो या हज किरान हो, तब तो कुर्बानी कर देगा। लेकिन अगर उमरे के लिए जा रहा हो तो उमरे में कुर्बानी का तस्वीर हमारे सामने नहीं है, यानी हम लोग जो आज उमरा करते हैं सारी दुनिया के लोग, उसमें आमतौर पर कुर्बानी का कहीं जिक्र नहीं है। उसके अंदर अहराम बांधना है मीकात से, नंबर दो खाने का बाद मुश्तर प्रवास करना है, नंबर तीन सफर वफा की सही करनी है, और नंबर चार सर के बाद बूढ़ा लेके या छोटे करवा करके हमें हलाल हो जाना, ये चार काम उमरे के कुर्बानी नहीं है उसके अंदर। लेकिन आप देखिए अल्लाह फरमाता है कि कुर्बानी ज़बह कर, ये असल में इस बात की तरफ इशारा है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीसों में भी साबित है कि आदमी को अगर मयस्सर हो तो वो उमरे के सफर में भी उमरे में भी कुर्बानी का जानवर ले जा सकता है। चूंकि वो उमरे के अंदर कुर्बानी के जानवर को वाजिब नहीं रखता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उसकी हैसियत सुन्नत की है, मुस्तहब की है, उसके बगैर भी हम उमरा करते हैं तो उमरे के सवाब में कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसलिए आमतौर पर आज उमरे में कुर्बानी के जानवर दिखाई नहीं देते और ना उसका इंतजाम है। हज में इंतजाम होता है, उसके असबाब होते हैं, टोकन बटते हैं, गवर्नमेंट की तरफ से पूरा निज़ाम चलता है, लेकिन उमरे में इसका निज़ाम नहीं है क्योंकि उसका मुस्तहब का है और पूरे साल ये निज़ाम उमरे का चलता है, इसका इंतजाम करना बहुत मुश्किल है। इस वजह से उसको हम नहीं करते हैं और ना हमारे लिए उसका इंतजाम वहाँ पर नजर आता है। लेकिन अगर किसी वक्त हालात ऐसे हो जाए कि आदमी उमरे में कुर्बानी का जानवर ले जा सकता हो तो ले जाना मुस्तहब है, बेहतर है, उसे ले जाना चाहिए। लेकिन नहीं अगर मुमकिन है उसके लिए या नहीं इंतजाम है तो फिर न ले जाने में कोई हर्ज नहीं है, उसके उमरे के सवाब में कोई कमी नहीं होगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबे किराम जब गए थे उमरा करने के लिए संक्षेप गिरी में, तो आप देखिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी कुर्बानी का जानवर था और आपके सहाबा के पास भी कुर्बानी का जानवर था, जैसा कि हमारे सामने सही बुखारी की और दीगर किताबों के अंदर ये बात मौजूद है। मेरे भाइयों, खैर ये बात तो आगे, इतमाम जो है ना, इतमाम हज उमरे को मुकम्मल करना, इस हवाले से जो हदीसें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आई हुई हैं उसे आपके सामने पेश कर दें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है मुसनद अहमद बिन हंबल के अंदर, मुसनद अहमद बिन हंबल के अंदर हजरत याला बिन उमैया रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु से मशहूर सहाबी हैं, याला बिन उमैया बयान फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और उस शख्स ने आकर के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, कहा अल्लाह के नबी मा तअमुरुना फी उमरती, अल्लाह के नबी आप मुझे अपने उम्रे में क्या करने का हुक्म देते हैं, यानी मैं अपने उम्रे में क्या करूं, आप मुझे किस बात का हुक्म देते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स को जवाब दिया, आपने फरमाया गुस्ल कर लो, सिले हुए कपड़े उतार लो, गुस्ल कर लो और सफाई कर लो, महारत कर लो, उसमें इसका भी जिक्र है आदमी नाक में पानी डाल ले, अच्छी तरह सफाई करे, और फिर उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बगैर सिले हुए दो कपड़े एक इजार की जगह पर और एक रिदा चादर की जगह पर ओढ़ लो और उसके बाद उमरे के जो अहकाम है उन अहकाम पर अमल करो। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझा। इसी माने की एक और तफसीली रिवायत सही बुखारी के अंदर मौजूद है, उसमें भी हजरत याला बिन उमैया रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं, उसमें यह है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जेहराना के मकाम पर जब थे और ये मक्के से तकरीबन 40-45-50 किलोमीटर के तकरीबन फासले पर, जैसा कि याद पड़ता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जेहराना के मकाम पर थे, एक शख्स ने आकर के अल्लाह के नबी से सवाल किया और वो शख्स जो आया था उस आदमी ने अपनी हैकत ये बना रखी थी कि उसने सिला हुआ जुब्बा पहन रखा,
जुब्बा सिला हुआ जुब्बा पहन रखा था और उसके जुब्बे के ऊपर खुशबू लगी हुई थी, खलून की खुशबू लगी हुई थी या वर्स और जाफरान का रंग लगा हुआ था। इस पोजीशन में मुशक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु के पास आया और उसने कहा, अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे बताइए कि मैं उमरा करना चाहता हूँ तो क्या करूँ, मैं उमरा करना चाहता हूँ तो क्या करूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कोई जवाब नहीं दिया, उसे कोई जवाब नहीं दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवक्कुफ किया, यहाँ तक कि थोड़ी देर के बाद आप पर वही उतरने का सिलसिला शुरू हो गया और आपकी कैफियत बदल गई और वही की कई शक्लें होती थी। एक शक्ल ये होती थी कि बाकायदा अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से फरिश्ता अल्लाह के नबी पर आता था और आपके ऊपर अल्लाह का कलाम गुजारता था। उस सूरत में होता यह था कि आप पसीने में शराबोर हो जाया करते थे और बिल्कुल घुटन और उलझन किसी कैफियत में आप मुलव्वस हो जाते थे। और जब ये कैफियत होती थी तो सहाबे किराम जो थे वो आपके ऊपर चादर वगैरह ओढ़ा दिया करते थे। बहरहाल रावी कहते हैं कि जब ये कैफियत हुई तो मैं ये तमन्ना करने लगा कि काश चादर न डाली जाती, मैं देख पाता अपनी आंखों से कि जब अल्लाह के नबी के ऊपर वही आती है तो कैसी कैफियत होती। हजरत उमर बिन खत्ताब भी थे वहां पर, उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने या अला बिन उमैया से कहा कि या अला बिन उमैया, तुम्हारी शायद ये तमन्ना है, तुम शायद चाहते हो कि तुम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही उतरने की कैफियत को अपनी आंखों से देखो। उन्होंने कहा हाँ मेरी चाहत तो थी। उन्होंने कहा आओ इधर, और उसके बाद चादर का एक हिस्सा थोड़ा सा उठा करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखलाया और कहा देखो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या कैफियत है। खैर उसके बाद वो कैफियत बयान करते हैं कि मैंने देखा तो अल्लाह के नबी की कैफियत क्या थी, आप पसीने में शराबोर थे और ऐसी आवाज निकल रही थी जैसे सोने वाला आवाज निकालता है, यानी जैसे खर्राटे की आवाज होती है इस अंदाज की आवाज भी निकल रही थी। खैर थोड़ी देर के बाद वही का सिलसिला मुकम्मल हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नॉर्मल पोजीशन में हुए। आपने पूछा कि वो जो सवाल कर रहा था, वो जो सवाल कर रहा था उम्रे के बारे में कि मैं उम्रा करना चाहता हूँ और जुम्मा पहन रखा था, खुशबू वगैरह लगा रखा था, वो शख्स कहाँ गया? वो शख्स मजलिस से मौजूद था, वो जल्दी से आया और उसने कहा अल्लाह के नबी आना मैं मौजूद हूँ, मैं आपसे सवाल कर रहा था। आपने उसको समझाया कि अभी अभी अल्लाह के कलाम की आयत करीमा उतरी है, वअतिम्मु الحج والعمرة لله, वअतिम्मु الحج والعمرة لله, अल्लाह तबारक व तआला के लिए हज और उम्रे को मुकम्मल करो। और उसके बाद अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम्हें करना यह है कि पहला काम है जुब्बा उतार दो, जुब्बा सिला हुआ कपड़ा एहराम में नहीं चलेगा। नंबर दो, तुम्हें चाहिए कि तुम गुस्ल करो, पाकी हासिल करो और उसके अलावा पूरे तौर पर जैसे नमाज के लिए पाक साफ आदमी होता है ऐसे ही पाक साफ हो जाए। और पाक साफ होने के बाद वो दो चादरें बगैर सिली हुई सिले हुए कपड़े, बगैर सिले हुए कपड़े यानी चादरें एक इजार की जगह पर और एक कुर्ते की जगह पर वो ओढ़ ले। अच्छा, ऐसा नहीं है कि ऐसे ही ऐसी पाकी की शर्त हो के जैसे नमाज के लिए पाकी होनी चाहिए एहराम के लिए, ये शर्त नहीं, लेकिन अल्लाह के नबी ने उस वक्त उसको तालीम दी, आपने मुकम्मल पाक होने की तालीम दी, गुस्ल करने की और नाक में पानी डालने की और पूरी पाकी की तालीम दी और आपने फरमाया कि तो इस तरह से करके एहराम बांध लो। खैर इससे मालूम पड़ता है कि हज और उमरे को मुकम्मल करने का क्या माना है, यानी पूरे आदाब पूरे काम और सारी चीजों को आदमी को चाहिए कि मुकम्मल करके हज और उमरे को मुकम्मल करे। ये जो अगली वाली बात थी उसमें के बाद अल्लाह के नबी सल्लम को बतलाई गई कि अगर तुम्हें रोक दिया जाए तो तुम्हें जहां पर तुम्हें रोका गया है वहीं पर तुम हलाल हो जाओ, वहीं पर तुम हलाल हो जाओ, वहीं पर तुम अपने बालों को मूड लो, अपने बालों को मूड लो। अच्छा, ये तो हंगामी मसला था, मुश्रिकी ने मक्का ने रोक दिया। आज भी हमारे लिए, आपके लिए, सारी दुनिया वालों के लिए ये हुक्म है कि अगर हमें इस बात किसी बात का डर हो, अंदेशा हो कि तबीयत ठीक नहीं है, बीमार है, बीमारी आगे बढ़ जाएगी, ऐसा ना हो कि हज का सफर मुकम्मल ना हो, उमरा मुकम्मल ना हो, या कोई ट्रांसपोर्टेशन की रुकावट आ जाएगी, या बॉर्डर की रुकावट आ जाएगी, या किसी दुश्मन की रुकावट आ जाएगी, अगर किसी भी तरह का डर हो तो उसको इस बात का हुक्म है कि वो जब अल्लाहुम्मा लब्बैक हज्जन या अल्लाहुम्मा लब्बैक उमरतन कहकर के शुरू करे अपने हज उमरे को, तो उसी वक्त वो शर्त भी लगा, ये शर्त लगा ले, अगर मुझे किसी वजह से रुकना पड़ा, अगर मुझे कोई रुकावट का सामना करना पड़ा तो ए अल्लाह मैं वही हलाल हो जाऊंगा
हज उमरे के हराम से निकल जाऊंगा जहां मुझे रुकावट पेश आए। ये शर्त अगर हम रख लेंगे तो हमें फिदिये के तौर पर कुछ देना नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर शर्त नहीं रखेंगे तो हमें फिदिये के तौर पर एक कम से कम एक बकरी जमीन करनी पड़ेगी ताकि उस गुनाह का कफारा हो जाए जो हमने काम इबादत का शुरू करने उम्रे का हज का शुरू करने के बाद बीच में तोड़ दिया, तो हमें कफारा देना पड़ेगा। लेकिन अगर कोई शर्त हम लगा लेंगे तो कोई भी फिदिया कोई भी कफारा वाजिब नहीं होगा। बहरहाल और भी बहुत सारी बातें हज उम्रे से मुताबिक आगे बयान की गई है, उनका इशारा दोबारा दोबारा तस्कर अगले हल्कों में होगा, अगले जुलूस में होगा। आप देखें कि अल्लाह ताला ने रोजी के अहकाम बयान करवाए, फिर जिहाद की सबीलिल्लाह के अहकाम बयान करवाए, और अब फिर हज उमरे के अहकाम बयान हो रहे हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला अपने कलाम की आयात को समझने की तौफीक अता फरमाए, अहकाम व मसाइल दीन के बारीकी और उसके अंदर उसके अंदर जो बारीकियाँ गहराई हैं अल्लाह तबारक व तआला उसे सनाशाही की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन, व सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।